दोस्तों, इंग्लिश टाइपिंग टेस्ट देने से पहले आप अपने कंप्यूटर पे इसकी बहुत सारी प्रैक्टिस करते हैं। प्रैक्टिस में अगर आप गलती करते हैं तो टाइपिंग टेस्ट में उसका परिणाम देखने को मिलता है। प्रैक्टिस के लिए आप क्या करें, कुछ सावधानियां बरतें। जैसे कि आप प्रैक्टिस जब करें तो आप टाइपिंग टेस्ट के लिए प्रैक्टिस एमएस वर्ड के पेपर पे करें, पहली बात। और एमएस वर्ड जब आप ओपन करें तो एमएस वर्ड में आपने एमएस वर्ड की ऑटो करेक्ट ऑप्शंस को बंद कर देना है, ताकि आप अपनी गलतियां, अपनी मिस्टेक्स, अपने एरर को खुद देख पाएं। होता यह है, जब भी आप कोई इंग्लिश का वर्ड या कोई सेंटेंस टाइप करते हैं, एमएस वर्ड की ऑटो करेक्ट ऑप्शन उसको अपने आप खुद ठीक करने की कोशिश करता है। तो आधे से ज़्यादा आपकी मिस्टेक को एमएस वर्ड को ठीक कर देता है। जब आप टाइपिंग करके फाइनली इसको एनालाइज करते हैं तो उसमें आपकी गलतियां कम देखने को मिलती हैं। और जिस दिन आप टेस्ट देते हैं तो वहां पर आपकी मिस्टेक्स ज़्यादा हो जाती हैं, एरर ज़्यादा हो जाती हैं। तो इसके लिए टाइपिंग टेस्ट देने से पहले आप एमएस वर्ड में कुछ सेटिंग कर लें। इसको किस प्रकार करेंगे, आप एमएस वर्ड ओपन करें। एमएस वर्ड जब आप ओपन करें उसके बाद आपने फाइल पे क्लिक कर देना है। फाइल में क्लिक करने के बाद आपने ऑप्शन पे चले जाना है। ऑप्शन में जाने के बाद यहाँ पर आपने प्रूफिंग पे क्लिक करना है। प्रूफिंग में जाने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पे लिखा रहता है व्हेन करेक्टिंग स्पेलिंग एंड ग्रामर इन वर्ड। आगे लिखा है चेक स्पेलिंग एज यू टाइप, स्पेलिंग को चेक करना, इसको हटा दिया। यूज कंटेक्चुअल स्पेलिंग, इसको भी हटा दिया। मार्क ग्रामर एरर, इसको भी हटा दिया। और चेक ग्रामर विद स्पेलिंग, इसको भी हटा दिया। और यहाँ पर आप जाइए ऑटो करेक्ट ऑप्शन पे। ऑटो करेक्ट ऑप्शन पे आप जब जाएंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं शो ऑटो करेक्ट ऑप्शन बटन। यहाँ पे करेक्ट टू इनिशियल कैपिटल्स, इसको भी हटा देना है। कैपिटलाइज फर्स्ट लेटर ऑफ सेंटेंस, ये भी आपने हटा देना है। कैपिटलाइज फर्स्ट लेटर ऑफ टेबल सेल्स, इसको भी हटा दिया। कैपिटलाइज नेम्स ऑफ डे, ये भी हटा दिया। करेक्ट एक्सीडेंटल कैप्स लॉक, इसको भी। और रिप्लेस टेक्स्ट एज यू टाइप, ये जरूर आपने हटाना है। बस इतना आप कर दीजिए। उसके बाद आपने ओके कर देना है, फिर ओके कर देना है। अब आप जो भी टाइप करेंगे, जैसे मैंने द लिखा तो द रहा, TEH लिखा तो द रहा। आप चेक करना, आप तहसील लिखते हैं तो वो बदल जाता था। आप इसको खुद करके देखिएगा, फिर आप ऑटो करेक्ट ऑप्शन को अप्लाई करके देखिएगा, आप अंतर देख पाएंगे। दोस्तों, इस प्रकार से सेटिंग कर ली। उसके बाद आपने टाइपिंग मैटर जो है, इंग्लिश न्यूज़पेपर है या बहुत सारी बुक्स मार्केट में मिलती हैं, वहाँ पे एक पैराग्राफ दिया रहता है, उस पैराग्राफ को प्रैक्टिस करना है। और 10 मिनट की आपने टाइपिंग करनी है। उसके बाद आप मैन्युअली काउंट करेंगे और अपनी मिस्टेक्स और किस प्रकार स्पीड निकालिए, इसी चैनल में हमारा स्पीड निकालने के 2 वीडियो हैं, उनको आप देख करके स्पीड निकालना सीख लें। दोस्तों, बस आप एमएस वर्ड पे प्रैक्टिस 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 करते चले जाइए। आप कोई भी इंग्लिश टाइपिंग टेस्ट होगा बड़ी आसानी से पास कर जाएंगे। इसके लिए, इसके अलावा कुछ भी नहीं है। आपको अपनी फिंगर्स, 10 फिंगर्स से आपने काम करना है। और बेसिक इसके आपने जरूर सीख लेने हैं। बेसिक सीखने के बाद उन्हीं बेसिक के फॉर्मूले से आपने टाइपिंग टेस्ट करना है। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर द चैनल।